अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे छोटे बड़े बहन भाई सब खैरियत से होंगे। तो जी आपको नेक्स्ट डे व्लॉग में चले फिर शुरू करते हैं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तो जी सबसे पहले हो गया आप सबको गुड मॉर्निंग। अच्छा जी आज की रूटीन, सबसे पहले हमने जाना है, गाड़ी शाड़ी बहुत ज़्यादा बड़ी हुई है, कोई ये भी कटवानी है। ये तो 2 हफ्ते हो गए गाड़ी नहीं कटवाई। तो सबसे पहले हम चलते हैं नाई पे। चलें नाई पे चलते हैं। ये आ गई हमारी फरारी, फुल टाइम मट्टी मट्टी हुई हुई है फरारी। देखा फरारी। चलो भी चलते हैं नाई पे, गाड़ी पे निकलते हैं नाई के पास। चल की हो गया तेनू? गजब बेइज्जती है। ले जी हम पहुंच चुके हैं। उस्ताद गोदू, उस्ताद जी कैसे हो? ठीक ठाक। ठीक तो उस्ताद जी। मैं जी आप भी कहाँ घूमो उस्ताद जी? काम पे उस्ताद जी कारोबारी बन गए माशाल्लाह, कितने सोने हो गए हो। आई लव यू हो गए उस्ताद जी। आई लव यू टू। उस्ताद जी की खाता जी सारा मुंह कड़ा करता है यार। अच्छा जी आप देख रहे होंगे इधर आए हैं हम, आपको बड़े सलून पे भी जाके दिखाएंगे और यहाँ के बजाय कितना फ़र्क है। सिर्फ थोड़ा सा फ़र्क होता है, उधर एसी लग रहा है इधर एसी नहीं है वही। यहाँ 200 रुपये लगता है, वहाँ 1000 रुपये लगता है। क्या फ़र्क है? अभी ये हमारे शाहजमाली भाई हैं, ये हरामखोर हमारी कटिंग करेंगे, फिर आपको दिखाता हूँ अपनी फाइनल लुक। आपने मेरा गोला देख के खिला दिया मुझे, वैसे 2000 रुपये गोला खाना है। पापा कह रहे हैं चलो चलो ले जी फाइनल लुक के तैयार है। ये हमारे उस्ताद कोडू ने बोतल मंगाई यार। उस्ताद जी नज़र सही नहीं आ रहे, आप रोशनी हो रही है। ये देखो ले जी, ये हमारी शाहजमाली ने फाइनल लुक दी है कि बहन जो 1000 रुपये अल्लाह काम मेरा 200 रुपये में हो गया। उस्ताद ने बोतल बनाई है, बोतल का मज़ा तो ले लो। उस्ताद जी लव यू हो गया, यकीन करो। 2 फिटे मुँह तुम्हारे, मज़ा आ गया यकीन है बोतल पी के। यकीन मानो सारा अंग अंग ठंडा हो रहा मेरा। आज उस्ताद ने हमें 10 साल बाद बोतल पिलाई है, उस्ताद की बड़ी मेहरबानी। फाइनल लुक आप देख लो, हर चीज़ VIP। अभी थोड़ा सा काम रह गया, वो भी करवाते हैं। भाईजान शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बोतल पी ली, हजम भी होगी, उस्ताद की मेहरबानी। उस्ताद का पेट देख लो, अंदर ना कर छिले वाली औरत होंगी है। उस्ताद यकीन मान, अभी जितने भी बोतलें भी है सबसे ज़्यादा मज़ा 10 सालों में पहले का हुआ है। तो मेरे उस्ताद हुक्म कर, तूने क्या खाना भाई? हम तो ये खाना भी खिलाएंगे, बोतल भी पिलाएंगे। सिर्फ तेरे से बोतल पीनी थी, मज़ा आ गया यकीन मान। भाई केला शेप, बाकी थोड़ा सा काम रह गया, पेट्रोल शिट्रोल लगा ले। ये भाई पेट्रोल आ गया हमारा, जो भी है हमें नहीं पता, लेकिन ये लगा देते हैं पेट्रोल, जिससे सारी मट्टी शट्टी ज़रा साफ हो जाती है। ये पीला पेट्रोल है मुंह पर लगाने के लिए। एक तो इस पेट्रोल का साड़ भी बड़ी होती है, जैसे फुल मिर्च वाली चीज़ खा के बंदा वॉशरूम में बैठता है, वही हाल हो जाता है। में
याद है पूरा इंट्रोडक्शन करवाना गांडू उसका। ये भाई शाजमाल से आए हैं। हाँ ये दुबई में इधर से आ गया शाजमाल ब्रांड, पेरस, शाजमाल ब्रांड रोड से आए हैं भाई। ये एक ब्रांड है। कमेंट देखिए वहाँ। कमेंट समझ बड़े आने वाले अच्छा। इधर देखो भाई तेरा कलर है फोटो? कलर है ही नहीं यार। बस थोड़ी देर आएगी तेरी फिनिशिंग। अरे मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। मजे ही लगा। ये तो आवाज तब आते जब बीच में होगा। यस आजकल लगे ना सारे सब देखो भाई ये बस शाजमाली की तो ले वीडियो बीच में सारे आने लगे। आलू भी आना लगे। परले साइड से आलू पे छोटे छोटे ले भाई हम रेडी हो गए हैं और जाके शावर लेंगे। ये जिससे मैंने कटिंग कराई ना, ये माशाल्लाह से 5 साल दुबई में लगा के आया है भाई। बहुत अच्छा आता है। इसने आके अपना काम दोबारा स्टार्ट करा, क्योंकि मैं किसी और से नहीं कराता। जहाँ से भी कराया मुझे मज़ा नहीं आया। चाहे मैं कहीं अच्छे से अच्छे सलून पे भी गया हूँ, लेकिन मज़ा नहीं आया। जो इसके हाथ से कराने का मज़ा है ना, किसी के हाथ से नहीं है। हाँ भाई शाजमाली भाई VIP सेटिंग करके देता है, पैसे भी बड़े मुनासिब देता है। और ये देख लेना, मालिश भी कर दी, कटिंग भी करा ली, सारा कुछ करा लिया। VIP काम हो गया। चले फिर अब फाइनल लुक देख लें आप। A1 सेटिंग है। अब चलते हैं घर, शावर लेते हैं, फिर आगे भी आपको साथ साथ दिखाऊंगा। अपनी गुड़िया से भी मिलने जाना है, तो चलते हैं। A few moments later. वगैरह ले लिया है, कपड़े चेंज कर लिए, नाश्ता भी कर लिया। अब चलते हैं अपनी गुड़िया की तरफ। ठीक है भाईजान, कुछ होए ना होए लेकिन पेट्रोल आज में। चाचू 150 का पानी डाल दो। 150 का पानी। आओ जी आओ। भाईजान थोड़ा सा पानी डलवा लिए, अब आगे चलते हैं। A few inches later. अच्छी कौन है? जी देखो कौन है? कौन है? जी बोतल है। ओए मैं सोच के क्या कर रहे थे आप? क्या कर रहा था? मम्मा को डंक करना था।